कल अक्षता ने मुझसे पूछा, मम्मा ये क्या है? मैंने कहा गोंद। याद है नानी ने पिनिया बना के भेजी थी ना? वो यही गोंद से थी। आज हम बना रहे हैं गूंद की राब। अपने बच्चों को सिर्फ पैकेट से नहीं, सीजनल और ट्रेडिशनल फूड से भी फैमिलियर कराना बहुत ज़रूरी है। अगर आप गूंद राब पीते हो तो यह आपकी बॉडी को विंटर्स में ठंड से बचाती है, सर्दी खांसी से रिलीफ देती है, बोन्स और जॉइंट्स के लिए बहुत अच्छी है, वीकनेस भी नहीं होती और फटीग से भी दूर रखती है। बच्चों और अडल्ट्स दोनों के लिए नरिशिंग ड्रिंक है। तो ये हुई हमारी विंटर का सुपर फूड।